गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। बेटा ये आपकी बी हाइव की बुक है, ओके। इसके पहले मैंने आप लोगों को बाबा ब्लैक शिप का ये जो पोएम पढ़ाया था, ठीक है, लर्न करने को भी दिया था। तो उसके ये कौन से पेज पे था? सेकंड पेज पे, ठीक है। तो हमारा ये कौन सा पेज पे है? थर्ड पेज पे। तो बेटा यहाँ दिया गया है सर्कल द वाइट शिप एंड टिक द ब्लैक शिप, ओके। तो इसमें हमें वाइट शिप को सर्कल करना है और ब्लैक शिप को टिक करना है। तो ये वाइट है तो इसे हम इस पर सर्कल बना देंगे, ओके। और ये ब्लैक है तो इस पर हम लोग टिक का सिंबल दे देंगे, ओके। ऐसे आप लोग अपनी बुक में फिल कर लीजिएगा। ये है पेज नंबर थर्ड की, ओके बेटा। पेज नंबर थर्ड की है बी हाइव बुक। बी हाइव बुक का पेज नंबर थर्ड है ये, ओके। नेक्स्ट है हमारा मैच द वुल बॉल्स टू द करेक्ट स्वेटर, ठीक है। ये जो वुल बॉल्स हैं ना बेटा, इधर दिख रहे हैं, आप लोगों को इन सबको मैच करना है, इनके मैच करते हुए कलर वाले स्वेटर से, ठीक है। मैचिंग जो स्वेटर होगा उससे मैच करना है। ये है हमारा पेज नंबर 4, बी हाइव का पेज नंबर 4, ओके। तो आइए हम लोग मैच करते हैं। जैसे ये है हमारा ग्रीन कलर का स्वेटर, तो हमें ढूंढना है ग्रीन, इसका कलर कहाँ है। तो इसका कलर बेटा यहाँ है, तो हम लोग इसे मैच कर डालेंगे, ठीक है। ऐसे आप लोग अपनी बुक में अच्छे से मैच कर लीजिएगा पेंसिल से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? येलो। येलो कलर का वुल कहाँ है बेटा? येलो कलर का यहाँ पे है, तो हम इसे ऐसे मिला देंगे, ओके। नेक्स्ट है हमारा पिंक। पिंक कलर का वुल कहाँ है बेटा? पिंक कलर का वुल यहाँ है, तो वी विल मैच दिस। नेक्स्ट है हमारा ब्लू। ब्लू कलर का वुल कहाँ है बेटा? यहाँ है, तो हम इसे मिला देंगे ब्लू कलर के वुल से, ठीक है। इजी। ऐसे आप लोग अपनी बुक में मिलाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ऑरेंज। ऑरेंज कलर का वुल कहाँ है बेटा? यहाँ पे, तो हम इसे मैच कर देंगे। नेक्स्ट है हमारा और लास्ट पर्पल कलर। पर्पल कलर कहाँ है बेटा? यहाँ है, तो हम इसे मैच कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही आप लोग अपनी बुक में अच्छे से मैच कर लीजिएगा, ओके बेटा। नेक्स्ट है हमारा एक राइम है, ओके। तो आइए हम लोग राइम को लर्न करते हैं, ठीक है। राइम क्या है? पैट अ केक, पेज नंबर 5, ओके। तो लर्न करते हैं बेटा। पैट अ केक बेकर्स मैन। बोलिए आप लोग। पैट अ केक बेकर्स मैन। बेक मी अ केक एज फास्ट एज यू कैन। Bake me a cake as fast as you can. Pat it and prick it and mark it with B. Pat it and prick it and mark it with B. And put it in the oven for baby and me. Okay? We will again read. Pat a cake. Okay, beta? Pat a cake, baker's man. Bake me a cake as fast as you can. Pat it and prick it and mark it with B and put it in the oven for baby and me. ओके बेटा, आप लोग अच्छे से इसे 5 टाइम 6 टाइम 7 टाइम जितना हो सके उतना इसे रीड करिएगा, लर्न करिएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट है हमारा बेटा, व्हाट डू यू वांट दिस केक फॉर राइट द बिगनिंग लेटर ऑफ हिज हर नेम, ठीक है, ऑन द केक। तो बेटा आपका जो नाम होगा आपको इसमें वो फर्स्ट लेटर भरना है। जैसे आप हैं सारा सारिया का फर्स्ट लेटर क्या है? एस, तो हम लोग यहाँ एस ऐसे भरेंगे, ठीक है बेटा। तो बेटा जो आप लोग पढ़ रहे हो, जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो इसमें अपने नेम का फर्स्ट लेटर लिखेंगे, बिगनिंग लेटर, ओके, ठीक है। यह है एक्टिविटी, आप लोगों को इस एक्टिविटी को अपनी बुक में करना है, ठीक है। पेज नंबर क्या है हमारा? 6, ठीक है। नेक्स्ट एक्टिविटी है हमारा बेटा, विच केक डज द बॉय गेट, सर्कल इट, ठीक है। तो बेटा जो रास्ता दिख रहा है ना आप लोगों को, ये दिख रहा है, दिख रहा है ना बेटा। तो बेटा यहाँ पे दिया गया है ये जो रोड्स हैं, तो आप लोग को इन रोड्स को मिलाने हैं।
जैसे फॉर एग्जांपल मैं अभी बता दे रही हूँ, एक ऐसे करके ऐसे करके ऐसे ऐसे मैच करते हुए आपको इस केक के पास ले जाना है, ठीक है। तो ये क्या करा, विच केक डज द बॉय गेट, कौन सा केक वो पा सकता है, ठीक है। तो आप लोग इसे अच्छे से अपनी बुक में देख के कर लीजिएगा, ठीक है बेटा, ओके। तो बेटा आज के लिए बस इतना ही, आप लोग इसे घर पे अच्छे से रिवीजन करके लर्न कर लीजिएगा, ठीक है।